हरदोई में इन दिनों सांडी बर्ड फेस्टिवल लगा हुआ है। इस दौरान कोई पेंटिंग बनाता दिख रहा है तो कोई पक्षियों को देखने में लगा हुआ है और इसका पूरा श्रेय जाता है हरदोई के डीएम पुलकित खरे को, जिन्होंने इन पक्षियों के आने के बाद जिले में पक्षी महोत्सव मनाने का निर्णय लिया। इस मौके पर डीएम पुलकित खरे ने न्यूज को बताया कि पिछले साल की तरह इस साल भी फेस्टिवल में लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। आज हरदोई में सांडी पक्षी महोत्सव की शुरुआत हुई है। ये 3 दिन का पक्षी महोत्सव यहाँ मनाया जा रहा है। सांडी पक्षी विहार में हर साल करीब 40 से 50 हज़ार विदेशी पक्षी भी यहाँ आते हैं। इस बार यहाँ पे कुल मिला के 70 हज़ार से अधिक पक्षी हैं, जिसमें विदेशी और लोकल पक्षी दोनों सम्मिलित हैं। ये महोत्सव इसी आशय से यहाँ पे हर साल कराया जा रहा है कि लोग इससे जुड़ें, प्रकृति के प्रति संवेदनशील हों और जो एक डिसबैलेंस हो रहा है कहीं ना कहीं नेचर एनवायरनमेंट में, उसको हम लोग एक बार वापस ठीक कर सके, बच्चे उसके प्रति संवेदनशील हों। इस फेस्टिवल के लिए शहर से सांडी तक निःशुल्क बस सुविधा उपलब्ध कराई गई है। न्यूज की टीम ने भी बच्चों के साथ बस में सफर किया और जानना चाहा कि इसे लेकर उनमें किस तरह का उत्साह है। नमस्कार, मैं हूं तारिक और हरदोई शहर के में हूं और आज मैं जा रहा हूं सांडी पक्षी विहार में, जहां देश विदेश से दूर दूर से पक्षी आए हुए हैं और पूरा मज़ा लेते हुए जा रहे हैं बच्चे। ये बच्चे हैं सेंट जेम्स के, पिकनिक मनाते हुए जा रहे हैं और इन्हीं से हम पूछेंगे आज कि क्या खास दिन है। पहले तो यहीं से शुरुआत करते हैं। कहाँ जा रहे हो? सांडी पक्षी विहार। किस क्लास में हो और कहाँ पढ़ते हो? सेंट जेम्स में पढ़ते हैं, 8th A में, क्लास 8 में। तो वहाँ क्या करोगे जाके, आज क्या देखोगे तुम? वहाँ पे आज हम लोगों का डांस परफॉर्मेंस है। कहाँ जा रहे हो आज आप? सांडी पक्षी विहार। वहाँ क्या करोगे आज? स्किट है। कितना एक्साइटेड हो पहले तो ये बताओ। बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। वो मुझे दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है क्योंकि आज छुट्टी मिल गई है, पढ़ना लिखना ही नहीं हुआ है और साथ में इनकी टीचर भी हैं। मैडम बहुत मज़े हो रहे हैं, पिकनिक हो रही? बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग एंजॉय करते हुए जा रहे हैं बच्चों के साथ। आज वहाँ पे क्या होने वाला है? पक्षी विहार में बहुत सारी चिड़िया होंगी जो आज आप बच्चों को दिखाएंगी, बताएंगे। हाँ बिल्कुल, वैसे तो हम जा रहे हैं इनॉग्रेशन के लिए, स्टेज इनॉग्रेशन के लिए हमारे बच्चे जा रहे हैं, वहाँ पे परफॉर्मेंस देंगे। एनवायरनमेंट के लिए जा रहे हैं, हमारे बच्चे जागरूक करेंगे लोगों को कि हमें अपने इस जो इतना पोल्यूशन फैल रहा है उसको कैसे कंट्रोल करना है। वहीं बर्ड फेस्टिवल में पहुंचे कॉमेडियन सुनील पाल ने डीएम पुलकित खरे की इस पहल की जमकर तारीफ की। News.com और हरदोई के डीएम आदरणीय पुलकित खरे हरदोई द्वारा बर्ड फेस्टिवल को हरदोई जिले के सांडी शहर के घर घर में पहुंचाया है। आप भी बर्ड फेस्टिवल को सपोर्ट कीजिए, इसे आगे बढ़ाइए। मेरा नाम है सुनील पाल और इस काम को है मेरा सलाम। 8 से 10 फरवरी तक चलने वाले इस फेस्टिवल में चित्रकला, रंगोली, वाद विवाद, क्विज, फोटोग्राफी, निबंध, योग, फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता और सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहे हैं। न्यूज के लिए हरदोई से मोहम्मद तारिक की रिपोर्ट। ऐसी इंटरेस्टिंग न्यूज और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें न्यूज को और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।